राम राम सा घणी खम्मा किया हो सगड़ा। मैं सोचूं सगड़ा स्वस्थ हो। और मैं सुबह सुबह सूर्य भगवान से बहुत सारी प्रार्थना करूं कि मारा सगड़ा व्यूवर्स जगह है बाको स्वास्थ्य बहुत ही बढ़िया रहे और वे बहुत ज़्यादा हष्ट पुष्ट रहे। तो आज की सुबह बहुत ही शानदार है। और आज आपा दिखाश्या कि पापा काई कर रहे हैं, सुबह सुबह पापा काई कर रहे हैं। और आज 11 है और वैशाख की 11 को तो थान ध्यान ही होलो कि कितो ज़्यादा महत्व है। 11 को व्रत करें। हाँ बालक बात है कि मेरे से व्रत को नहीं हो है क्योंकि मैं भूखी कौन रह पाऊँ बिल्कुल भी। लेकिन वैशाख को महीनों बहुत ज़्यादा धार्मिक है, बहुत ज़्यादा पवित्र महीनों है। और ई महीना के अंदर पीपल की पूजा भी करी जावे। और ई महीना के अंदर जो 11 और तृतीया और प्रदोष को व्रत जो है वो बहुत ही ज़्यादा महत्व वालो है। पापा जी आपका काम लाग चुकिया है क्योंकि पापा जी तो बागवानी को बहुत शौक है। पड़ोस में जगह अंकल जी और आंटी जी है वे जयपुर रहे। तो पापा जी बांका घरे जितना भी पेड़ पौधे बन पानी देता ही रहे। मतलब बान बहुत ज़्यादा पेड़ पौधा प्यार है और छुप छुप कर पानी देवे क्योंकि मैं बान बाल्टी वगैरह हाथ उठाण कौन देवा, हाथ में फिस्टूला तो छोटी सी बाल्टी ले आवे और भी के अंदर पानी देवे। और मतलब अगर थोड़ो सो भी बार डाउट हो जाए कि मम्मी कटी देख रहे हैं तो फिर फटाफट बाल्टी छोड़ के कहते मैं तो बैठे हो पानी तो सीता दे रही। तो पापा एकदम मस्त है। पापा मतलब देवे तो छुप छुप कर लेकिन पानी ज़रूर देसी बिल्कुल बान बहुत ज़्यादा शौक है पेड़ा को, तो बहुत ही ज़्यादा शौक है। बे हर टाइम कोई पेड़ ना मतलब मुरझन देवे ही को नहीं, बस कितो ही ज़्यादा मेहनत लागो पानी तो देसी। और आज पापा ने जानो है डायलिसिस के लिए क्योंकि आज है संडे, तो पापा जा रहे हैं डायलिसिस के लिए। और जब पापा वापस आ जी तो आपा पापा हूँ बात कर। लेकिन पापा बहुत मस्त है ना। तो थे कमेंट में ज़रूर बताया कि थे भी इतना ही प्यार करो कि पेड़ा बात करा पापा आना के बाद। पापा डायलिसिस करवाया है या क्या करवाए? पापा साची साची बताइए जो दर्द हुई हो ना। दर्द तो यहाँ हुआ हमने क्या है? तो पापा जी कॉफ़ी पी रहे हो गए? कॉफी यहाँ गए। और ए बेल्ट पापा जी अभी थे जस्ट घरे बढ़े ही हो तो कणा से खोल छो? खोला 3:30 बजे। मतलब 3 घंटा 3-4 घंटा लाग गया खोलना में है। हाँ पापा थे ए बेल्ट बांधे डरे हुए जना खुशली वगैरह आवे के तांगे आवे। यहाँ गए। तो पापा मैं थान पनीर ले आर दे दूँ, पनीर खा लियो है ना। कुलदीप सागे भिजवा दूँ क्या? भिजवा दीजिए। कुलदीप हाँ पापा ताई पनीर ले जा। जाओ कहीं कर जाओ ते कहीं कर जाओ देख लगाए कर जूस बनाओ पपीता शेक मम्मी ताई कितने मम्मी ताई जोर पापा में आवाज मारी लगाइश यहाँ क्या लगा शो आवाज ताकि मारी लगाऊं तो बा बत्ती है ना बिन अब देखो पपीता तो साग कट रहा है। मैं स्टैंडर्ड आदमी है। मैं स्टैंडर्ड कौन बोले हैं? बेवकूफ बोले हैं। बेवकूफ बिल्कुल मैं स्टैंडर्ड आदमी है। तो आज मम्मी और कुलदीप दोनों का व्रत है। मम्मी का 11 को व्रत है और कुलदीप तो नहीं तो ही रविवार को व्रत करे, मंगलवार को करे और बहुत सारा व्रत करे। तो फिर मैं बैंक के लिए कुलदीप ने जानो बैंक। हालांकि आज संडे की छुट्टी है लेकिन भी को कुछ काम बाकी हो तो फिर भी के लिए भी मन जूस बनाना पड़ो। और मतलब बनाना पड़ो कहीं बनाना ही हो। तो फिर कुलदीप के लिए और मम्मी के लिए मैं पपीता को जूस बना रही हूँ। अब थे देख चुटिया हो शायद का कुलदीप और मेरी कितनी लड़ाई होती रहे, लेकिन रियल में कुलदीप जो है वो मन बहुत ज़्यादा सपोर्ट करे। हाँ बा अलग बात है कि माँ की ज़्यादातर लड़ाई होती रहे लेकिन बा मजाक वाली लड़ाई है और भाई ही चलती रहे जो कि हर भाई बहन के बीच में और मन लागे जगह भाई बहन के बीच में नहीं हो वहाँ के बीच में सीरियस रिलेशन नहीं कोनी शायद ब्रदर और सिस्टर वालों। बाकी मैं तो यही करता रहा और मम्मी पापा भी माँ की फाइट बहुत ज़्यादा परेशान है लेकिन सॉल्यूशन तो कोई कनी को नहीं। अब कुलदीप भी यही करते रहे, अभी थोड़ो सो टाइम मिले तो थोड़ी देर में वो यहाँ करते रहे। अच्छा तो मैं पपीता जो है वो छील लियो हूँ और अब जगह बीज पपीता का भी मन बड़ा अजीब लागे पर काई कर सकूँ निकालना। और भी के बाद में मैं पपीता का छोटा छोटा पीस कर लिया और ये पपीता मुई पापा जी तो पपीतो दे दे क्योंकि पापा ने जूस कौन पीणू और बाकी सारा पपीता को मैं पपीता शेक बना लेशू सब घर वाला के लिए। पापा दिखा
लो पापा। पापा तान फ्रूट में और काई खाणू है? और सेव अच्छा, कमजोरी महसूस हो रही है क्या? ये डायबिटीज की राज हो गई है। और मतलब है ना पापा जी धानिया जी दोरो वगैरह कुछ हो रही है क्या? ना कोई मामूली नहीं। यहाँ का मैं पपीता शेक बनाना के लिए सबसे पहला पपीता ले लूँ और भी के बाद में भी को मतलब मिक्सर के अंदर डाल दूँ और फिर मिक्सर में जग जको है वो सेट करके और फटाफट से इसे हो जावे। और मेरो बनाएड़ो पपीता शेक कुलदीप ना बहुत ज़्यादा पसंद है। और क्योंकि आज कुलदीप का व्रत है रविवार को और मम्मी का भी 11 को व्रत है, तो मैं सोचो फटाफट तो पपीता शेक ही बन सके, तो मैं जल्दी जल्दी बनाने लगी। और थे भी मन बताया कि वो पपीता शेक जो को मैं बनाया वो थाने क्या को लाग्यो। हालांकि थे टेस्ट तो करो को नहीं, लेकिन फिर भी थे देख रहा तो ज़रूर हो। और थे क्या पपीता शेक बनाओ वो भी मन बताया, तो मैं आप फटाफट से पपीता जो को है बीरो जो जूस है वो मैं छान लेशूँ और बाकी जितना भी पपीता रियो है वो सगड़ो मैं मिक्सर में डालशूँ और फटाफट सब इन ग्राइंड कर लेशूँ। भी के बाद में जितनी भी आइसक्रीम है और जितनी भी शक्कर है और शक्कर के साथ में दूध भी है वो सारों में पपीता में मिला लेशूँ और भी के बाद में एक बार ग्राइंड और कर लेशूँ। तो मैं से चली गई, मैं फ्रिज में दूध लेना के लिए चली गई बिकॉज ऑफ दूध जो है वो ठंडो करना के लिए मैं पहले ही फ्रिज में रख दियो, इसलिए दूध जो है वो ठंडो हो गयो ताकि मन ठंडो नहीं करना पड़े। और मम्मी जो है भी बिल्कुल भी ठंडो तो पीवे को नहीं, इसलिए मैं जरा सी बस जो आइसक्रीम डाल ली हूँ बस वह तो मैं डालू ही हूँ क्योंकि मन बहुत ज़्यादा अच्छी लगे, तो मैं आइसक्रीम डाल दी। और अब एक बार फिर से ग्राइंड कर लेशूँ और भी के बाद में पपीता जो है वो पूरा छान लेशूँ और छानना के बाद में देखो की तरीका मैं डेकोरेट कर दूँ। और आगे आप बहुत जल्दी देखने वाला हाँ कि वो सारो जो को पपीता को जूस है वो मैं छान लियो हूँ और छानना के बाद में देखो फटाफट से गिलास में डाला। और फिर आप पूछा मम्मी तो देखो आने वाली कोनी वीडियो में पपीता शेक जरूर पी लेसी, तो फिर किन पूछा आपा का पपीता शेक क्या कलो बने हैं। मैं हर रोज़ गर्मी में बस वही शेक पीवा, थे भी बताया कमेंट में कि थे गर्मी के अंदर काई यूज करो और मन काई बनाना चाहिए। और बहुत जल्दी एक राजस्थानी जी की डिश है वह भी मतलब जूस है, बहुत अच्छा जूस है जो को माँ के घर में सब न पसंद है, वो भी मैं थाने एक दिन ज़रूर बनार बताशूँ। तो आज पापा जी जो है डायलिसिस के बाद में पपीतो ले लियो और बाकी जो भी पपीतो भी को मैं शेक बना लियो। और थान ध्यान है बहुत जल्दी जो है मैं एक शानदार वीडियो ले आने वाली हूँ, शायद एक्सपेक्ट भी कौन करो इतना शानदार वीडियो है और थे खुद सरप्राइज हो जो शो का मैं वो भी कर सकूँ कि बिल्कुल। तो आप बहुत जल्दी जो है वो वीडियो भी ई पर अपलोड कर तो देखिए। और थे जितो भी वीडियो देखो कमेंट को नहीं करो है ना, और देखो तो सब जना हो लेकिन लाइक भी इतना ज़्यादा को नहीं आवे। हालांकि थाका लाइक और जगह कमेंट है वे पापा जी ने बहुत ज़्यादा पसंद है। अब फाइनली मैं सारी क्लासेस जितनी भी वे सब के अंदर शेक डाल दियो हूँ। और ध्यान है कुलदीप मेरे साथ में इतनी घटिया करी काई करो वो कुलदीप जो को है वीडियो वो रिकॉर्ड कर रहे हो, तो वो मन कह दियो कि मैं तो वीडियो बंद ही कर दियो और वो सारी चीज़ रिकॉर्ड हो ही को नहीं। तो थाने आगे ध्यान पड़ सी कि जब वीडियो मन लाग्यो रिकॉर्ड ही नहीं होयो तो मैं वापस एक गिलास का, हालांकि मैं 5 ही मेंबर आ पीने वाला, लेकिन फिर भी मैं एक गिलास और लाई और भी अंदर भी मैं काई करो पपीता जूस अलग से डालो, मतलब वो बहुत ख़राब है थे मतलब कभी मैं ले रहा हूँ। हालांकि वो यहाँ कहवा कर जी ये काम थे ही करो मेरे से वीडियो को नहीं होवे, लेकिन वो रिकॉर्ड कर देवे जितना ज़्यादा वीडियो है वे सारा भी कहीं रिकॉर्ड करेड़ा है। अब सारी ग्लासेस में आप पपीता शेक तो डाल ही दियो हाँ। अब एक अंदर आप डेकोरेट करना के लिए काजू किशमिश और बादाम डाल दे। अगर थांगन पिस्ता और अखरोट भी है तो छोटा छोटा टुकड़ा कर कभी भी डाल दे। और मैं साइड में पपीतो भी काट कर रखी हूँ, छोटा छोटा बाइट कर दिया हूँ और ये छोटा छोटा पीस जगह पपीता का वे मैं एक अंदर डाल देशूँ और भी बाद में आप पपीता कर देशूँ।
पपीता जो है वो सारो एक अंदर डाल देशू और भी के बाद में आपने जो है ग्लासेस रेडी हो जैसी और भी के बाद में आप आज की ग्लासेस अभी पूछा किन पूछा या तो पूछा कुलदीप ना, और कुलदीप तो अपने वीडियो में आना के लिए रेडी को नहीं होगा, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करशूँ आज के वो बतासी का आपा ने। तो थे मन ज़रूर बताया कि थाने मारी पपीता शेक की रेसिपी क्या कई लगी नीचे कमेंट में करके। और अब देखो मैं फिर से मतलब एक गिलास लेकर आई हूँ क्योंकि वो बहुत ख़राब हो मन क्यों वीडियो थारो शूट ही को नहीं हो, तो मैं एक गिलास एक्स्ट्रा लेकर आई। तो थान समझ में आ रही है भाई कितना ख़राब हुआ है, लेकिन फिर भी मतलब मैं दोबारा डेकोर मतलब साचे साचे बताइए क्या आंकड़ो बने हैं वरत है ना आज थारे क्या को संडे संडे का चीज को व्रत करे तू रघुनाथ को। हे भगवान धन्य हो थे। कभी तू भी बनार पिलाया कर जूस है वो नहीं बना पड़ा क्यों तन काई बनानी आवे चला बता दे बावड़ा चले।